अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको पता है कि आपके किचन में मौजूद सिर्फ 2 चीज़ों से आप बेहतरीन किस्म का खांसी का सिरप बना सकते हैं, जिसके चंद दफ़ा के इस्तेमाल से आपको ऐसा ज़बरदस्त रिलीफ़ मिलेगा, इतना आराम आएगा इंशाल्लाह कि आप मुझे दुआएँ देने पे मजबूर हो जाएँगे। क्योंकि बदलते मौसम के साथ ही ये जो खांसी का मसला है ना, ये हर घर में आ जाता है और लंबे अरसे तक जान नहीं छोड़ता। महँगे-महँगे खांसी के सिरप इस्तेमाल कर लें, दसियों किस्म के टोटके कर लें, बहुत मुश्किल से खांसी जो है वो जाने का नाम लेती है। लेकिन आप अपने किचन में मौजूद सिर्फ 2 चीज़ों से ज़बरदस्त किस्म का आसानी के साथ खांसी का सिरप बना के तैयार कर सकते हैं, जो कि छोटों बड़ों सबको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगा। ये आपके बलगम जो हो जाता है, म्यूकस आ जाता है बहुत ज़्यादा, उसको कम करेगा और आपको खांसी में, फ्लू में, कोल्ड में आराम देगा। इसके अलावा एलर्जी वगैरह हो जाती है, उससे भी आपको इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो एलर्जी वगैरह हो जाती है, उससे खांसी होती है, तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ़ मिलेगा। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे लेनी है प्याज़। प्याज़ जो है ना कुदरत का एक बहुत ही बेहतरीन तोहफ़ा है। इसके अंदर ऐसी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं जो कि फ्लू, कोल्ड और कफ़ से आपको फ़ाइट करने में हेल्प करती हैं। टॉन्सिल्स वगैरह हो जाते हैं, गला ख़राब होता है, टॉन्सिल्स हो जाते हैं, उसमें भी आपको हेल्प करती है और अगर कोई एलर्जी वगैरह हो जाती है, तो उसमें भी आपको हेल्प करती है। तो यहाँ पे हमने प्याज़ को पहले बहुत अच्छी तरह से धो लेना है और धोने के बाद जो है हमने इसको इस तरह से पतला-पतला सा चॉप कर लेना है। इसके अलावा प्याज़ के अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल क्वालिटीज़ पाई जाती हैं। सिरप तो मैं आपको बनाना बता रही हूँ, लेकिन इसके साथ-साथ अगर आप एक प्याज़ अगर आपको वायरल हो रहा है, कोई भी खांसी, नज़ला, बुखार, फ्लू वगैरह हो रहा है, तो आप एक प्याज़ लें, उसको छिलके समेत आप 4 टुकड़ों में काट के अपनी बेड साइड टेबल पे रख लें या फिर आप अपने बेड के नीचे रख लें। रात भर उसको आप बेड के नीचे रखें या बेड साइड टेबल पे रखें, तो जो भी वायरल होगा, जो भी जरासीम होंगे, उनको ये अपने अंदर सक कर लेगी और आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ़ मिलेगा। लेकिन नेक्स्ट डे जब आपने सोना है, तो आपने उस प्याज़ को चेंज कर देना है, दूसरी प्याज़ रख लेनी है। सुबह में आपने वो प्याज़ निकाल के फेंक देनी है, डिस्कार्ड कर देनी है, क्योंकि उसके अंदर सारे जरासीम और वायरल्स जो है ना, उसके अंदर आ गए हैं। वो आपने दोबारा किसी भी चीज़ में इस्तेमाल नहीं करनी है। और नेक्स्ट डे आप सोते के टाइम दोबारा से एक और प्याज़ लें, उसको 4 टुकड़े करें, अपने बेड के नीचे या अपनी साइड टेबल पे रख लें। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा जो है ना वायरल्स में फ़ायदा देती है ये रेमेडी। तो यहाँ पे जो है ना मैंने प्याज चॉप कर ली है और आपने एक जार ले लेना है। कोशिश करें कि शीशे का जार लें, साफ़ सुथरा जार हो, स्टेरिलाइज्ड जार हो, कि पहले से आप इसको उबाल लें और ड्राई कर लें। उसके बाद आपने इसमें ये सिरप बनाना है ताकि इसमें कोई भी बैक्टीरिया और जर्म्स ना हो। तो पहले हमने थोड़ी सी प्याज डालनी है। प्याज के बाद हमने इसके ऊपर से शहद की लेयर लगा देनी है। शहद की लेयर लगाने के बाद, हनी डालने के बाद हमने इसमें दोबारा से प्याज डाल देनी है और उसके बाद हमने इसके ऊपर दोबारा से हनी डाल देना है। तो बस इस तरह से प्याज की लेयर डालते जाएंगे और एक-एक, डेढ़-डेढ़ टेबलस्पून हनी डालते जाएंगे, प्याज डालते जाएंगे। इस तरह से हमने इसको जो है जार को फिल कर लेना है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप बड़ा जार ले लें, अगर आप कम बनाना चाहते हैं तो आप छोटा जार ले लें। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ये सिरप बना के आप फ्रिज में रख के लंबे अरसे तक, महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता है और मैं आपको तरीका बताऊंगी किस तरह से आपने इसको ख़राब होने से बचाना है। लेकिन प्याज को आपने पहले अच्छी तरह धो लेना है। काटने के बाद, छीलने के बाद आपने वॉश नहीं करना है, क्योंकि हमने इसके अंदर जो इसकी सारी प्रॉपर्टीज़ है ना, उसको हमने ज़ाया नहीं होने देना है। तो शहद जो है, इसके अंदर भी एंटीसेप्टिक, एंटीऑक्सीडेंट क्वालिटीज़ पाई जाती हैं, जो कि हमें खांसी, फ्लू और इन सब बीमारियों से हमें हेल्प करती हैं, रिलीफ देती हैं। तो इस तरह से हमने पूरा जार जो है वो फिल कर लेना है। प्याज हनी इसी तरह डालते डालते हमने पूरे जार को अच्छी तरह से फिल कर लेना है। इसके बाद जो है ना आपने ये पूरा ऊपर तक भर के और हमने इस जार को बंद कर देना है। और बंद करने के बाद जो है ना हमने इसको जार को बंद करके 24 घंटे के लिए छोड़ देना है। अपने किचन काउंटर में, किचन में आप इसको रख दें बंद करके। 24 घंटे के लिए आपने इसको इस तरह से शेल्फ पे ही छोड़ देना है और 24 घंटे के बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से आपका सिरप तैयार होगा, किस तरह से हमने इसको रेडी करना है। रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स में ये बताइएगा आप मेरी वीडियो कहाँ से, कौन से सिटी, कौन से कंट्री से देख रहे हैं। और वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगे, फ़ायदा दे, तो इसको अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि सब इससे फ़ायदा उठा सकें। तो यहाँ पे इसको रखे हुए 24 घंटे हो चुके हैं और जिस टाइम पे आपने इसको बनाया था नेक्स्ट डे, उसी टाइम पे आपने जो है इसको देख लेना है। हमारा कफ सिरप रेडी हो चुका है। यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि हमने इसको रेडी किस तरह से करना है।
तो आप देख सकते हैं शहद और जो प्याज का पानी है ना, वो दोनों आपस में मिलके बिल्कुल पानी की कंसिस्टेंसी बन चुकी है, पानी की तरह का पतला पतला सा हो चुका है। तो यहाँ पे हमने एक और जार ले लेना है और यहाँ पे भी शीशे का ही हमने जार लेना है, साफ़ सुथरा, बिल्कुल स्टेरिलाइज्ड, क्लीन हुआ हुआ हो, इसके अंदर पानी ना हो, बिल्कुल ड्राई हो। और इस तरह से आपने कोई फ़नल लगा के और स्ट्रेनर की मदद से हमने इसको छान लेना है। पूरा शहद और जो प्याज का पानी जो हमारा कॉफ़ सिरप बन चुका है, हमने इसको स्ट्रेन कर लेना है, छान के बॉटल में डाल लेना है। पूरा सिरप जब इसमें से निकल जाएगा तो प्याज को भी हमने निकाल के और इस तरह से प्रेस कर करके इसके सारे जूसेस जो है ना, हमने इसमें से निकाल लेने हैं, ताकि हमारा ज़रा सा भी जो सिरप है खांसी का वो बिल्कुल ज़ाया ना जाए। और ये सिरप जो है आप इसको ले सकते हैं 2 से 3 चाय के चमचे दिन में, और एक वक्त में आप 1 से 2 चाय के चम्मच ले सकते हैं, दिन में 2 से 3 दफ़ा ले सकते हैं। और ये सिरप जो है आप 1 साल से छोटे बच्चों को मत दीजिएगा, 1 साल से बड़े बच्चों, 1 साल से जो बड़ी उम्र के लोग हैं, कोई भी इसको ले सकते हैं और इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और बस जब ये आपका सिरप तैयार हो जाएगा तो आपने इसको जार को बंद करके और इसको आपने फ्रिज में रख देना है। फ्रिज में रख के आप इसको महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं, ये इंशाल्लाह ख़राब नहीं होगा, क्योंकि हनी के अंदर अल्लाह ताला ने एक ऐसी पावर रखी है कि ये जो है ख़राब नहीं होता है। तो जब हनी के अंदर कोई चीज़ मिल जाती है तो वो भी ख़राब नहीं होती है, लेकिन अगर आप प्याज के साथ ही रख देंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। तो फ्रिज में रख के इस्तेमाल करें। रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।